अगर उड़ने का नज़्म नहीं है तो भी परिंदे का पालना जायज़ है, इसलिए कि आप उनके ज़माने में हदीस में आता है कि आप एक बच्चे को हंसाने जाया करते थे। एक मरतबा आप गए उसको खुश करने, और उसको जब खुश करने लगे तो वो गमज़दा था। आपने उसके वालिदैन से पूछा क्या बात है, आज बड़ा गम से है? तो कहा अल्लाह के रसूल, इसकी एक चूड़िया थी जिसने पाल रखी थी, वो कल मर गई, तो इसलिए गम से। आपने कहा आज तो इसको गम है, मैं कल आके हंसाऊंगा इसको, ठीक। और आप वहाँ से चले गए तो पता चला चूड़िया पाल रखी थी उस बच्चे ने। आपने ये नहीं कहा कि चूड़िया पालना गलत है, कहा नहीं, उसकी चूड़िया मर गई है और वो गम से, लिहाजा मैं कल आऊँगा इसको हंसाने के लिए। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से निकल कर जो बहरहाल चले गए। तो लिहाजा चूड़िया भी आप पाल सकते हैं, तो जानवरों को बहरहाल पाल सकते हैं, लेकिन जब भी आप जानवर पालें उनके हक अदा करना आपके लिए ज़रूरी होगा, जो भी उनके हकूक़ हैं। खिलाना पिलाना सबसे बेसिक, उन पर कोई जुल्म ना हो, उन पर कोई सितम ना हो, उनको कोई तकलीफ ना पहुँचे, उनको कोई ईज़ा ना पहुँचे, और ऐसा लगे कि ऐसा हो सकता है तो फिर